110 है। इसमें क्या बोल रहा हूँ मैं कि जो पीछे का बिल था वो खट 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 का आवाज आ रहा था, साउंड उसमें आ रहा था। उसका वजह क्या था कि ये देखिए, इसमें जो बोल्ट था एक और ये दो बचा हुआ है, बाकी जो बोल्ट है दो वो टूट गया हुआ है। एक बोल्ट टूट गया और एक बोल्ट, ये दोनों बोल्ट टूट गया हुआ है। और इसमें अभी क्या करना पड़ेगा, ये जो ड्रम और ये रिम ये दोनों चेंज करेगा तो अच्छा रहता है। और इसमें एक इसलिए टूटता है कि जो बोल्ट है ये बोल्ट ढीला रहता है थोड़ा बहुत, तो ये टूट जाता है। और थोड़ा बहुत ढीला रहेगा तो उसमें आवाज़ आएगा खट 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 करके, तो समझ जाने कि बिल आपका गाड़ी का ढीला है। इसमें देखो ये पहले मालूम पड़ जाता है, थोड़ा भी बिल ढीला रहेगा तो इसमें पूरा ये ऐसे टूट जाएगा पूरा दोनों बोल्ट। अभी दो इसका गैप देखिए कितना ज़्यादा है, और अभी नया लगाया हूँ इसमें, देखो गैप नहीं थोड़ा भी, ये थोड़ा भी गैप नहीं है इसमें। ये बराबर परफेक्ट पकड़ के रहते हैं तो इसलिए कटता नहीं है। अगर थोड़ा भी बोलो तो ढीला हुआ रहेगा तो ये कट जाता है, थोड़ा भी ढीला रहेगा ये देखो ऐसे, तो इसका साउंड भी आएगा खट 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 करके, तो समझ लेना कि हमारा गाड़ी का बिल ढीला है। कभी भी उसको थोड़ा टाइट करा रहेगा तो अच्छा रहेगा, नहीं तो इसे आपकी भी गाड़ी कट सकता है। पूरा कटा हुआ है। अभी मैं टायर मैं चेंज कराने जा रहा हूँ टायर वाले के पास से, चेंज करा के फिर ले जाऊँगा उसके गाड़ी के अंदर फिटिंग करूँगा मैं। ये देखिए पूरा कंप्लीट है। अब इसमें क्या कर रहा हूँ मैं, ब्रेक लाइनर भी ओरिजिनल डाल दे रहा हूँ इसमें। देखो पूरा फिटिंग हो गया टायर के अंदर, और जो चारों है पूरा बॉक्स पाने से टाइट करना चाहिए। अब ये बॉक्स पाने से मैंने पूरा चारों टाइट कर दिया हूँ, ये पूरा चारों टाइट हो गया बोल्ट। अब ये समझ लो चारों टाइट हो गया हुआ है। अब इसको मैंने क्या किया, लाइनर भी फिटिंग कर दिया हूँ। ये देखिए लाइनर लग गया हुआ इसमें, अभी बिल पूरा फिटिंग कर दिया मैंने। अभी समझ लो पूरा परफेक्ट हो गया हुआ है इसका।